हमारे YouTube चैनल फूडी फूड में खुशामदीद। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ की वीडियोस पसंद आए तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब का बटन दबाएं। हमारी आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच जाएंगी। आज हम बनाने जा रहे हैं टमाटो सूप। तो आइए चलते हैं रेसिपी के अज्जा की जानिब। टमाटर लेंगे हम 500 ग्राम यानी आधा किलो। टमाटो केचप हाफ कप, काली मिर्च हाफ टी स्पून, नमक हस्बे जायका, चाइनीज सॉल्ट हाफ टी स्पून, सोया सॉस 1 टीस्पून, सिरका हाफ टी स्पून, चिली सॉस हाफ टी स्पून, कॉर्नफ्लावर 3 स्पून, अंडा 1 अदद। 1.5 लीटर पानी में हम टमाटरों को उबाल लेंगे 15 मिनट तक। फिर उबाल के टमाटर निकाल लेंगे, छिलका उतार के इसको हम ग्राइंडर में हम इसको बारीक पीस लेंगे। अब हम उसी पानी में टमाटर के मिक्सचर को ऐड करेंगे। मिक्स करके तकरीबन हम इसको 10 मिनट तक पकाएंगे दरमियानी आंच पे। फिर हम इसमें अपने इंग्रेडिएंट्स शामिल करेंगे। सबसे पहले हम इसमें शामिल करेंगे टमाटो केचप, नमक हस्बे जायका, काली मिर्च, चाइनीज सॉल्ट, सिरका 2 टीस्पून, सोया सॉस 2 टीस्पून, चिली सॉस 2 टीस्पून। पक गया है। अब हम इसमें कॉर्नफ्लावर शामिल करेंगे। 3 चम्मच कॉर्नफ्लावर में हमने पानी में घोल के अब हमने इसको गाढ़ा करेंगे सूप को। और इसमें चम्मच चलाते रहेंगे। फिर हम इसमें अंडा शामिल कर देंगे। अंडा 1 अदद हमने इसमें शामिल किया है फेंट के, और चमचा चलाते रहेंगे। लीजिए हमारा टमाटो सूप रेडी है।